Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. हेलो दोस्तों, आ गया आपका दिल्ली का छोड़ा। दोस्तों आज मैं आपको दिखलाऊंगा कि आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे बना सकते हो और कैसे मोबाइल रिंगटोन सेट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, आप ये पूरी वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहना। ठीक है दोस्तों, आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना। ठीक है दोस्तों, चालू करता हूँ। मैं गूगल पे जाता हूँ दोस्तों पहले। ठीक है दोस्तों, एक लेकिन 4 वर्ड याद रखना दोस्तों, FDMR। ठीक है दोस्तों, FDMR के आगे दो जो भी आप उसका नाम, जैसे जिसका नाम है अनुज भारद्वाज हो गया जैसे कि, ठीक है दोस्तों, आप उसके नाम से बना सकते हो। जैसे कि दोस्तों मैं टाइप करूँगा अनुज कुमार। ठीक है दोस्तों, FDMR। ठीक है दोस्तों, फ्री डाउनलोड रिंगटोन होती है। ठीक है दोस्तों, आपको कोई पैसा इसमें कुछ नहीं लगेगा। ठीक है दोस्तों, अपने नाम की रिंगटोन लीजिए और स्टाइलिश में थोड़े रिंगटोन बनाइए। ठीक है दोस्तों, जैसे कि मैंने लिख दिया यहाँ पे FDMR अनुज कुमार। ठीक है दोस्तों, ये जैसे कि जो पहला लिंक आएगा दोस्तों उस पर क्लिक कर देना आप। ठीक है दोस्तों, जैसे कि ये वेबसाइट खुल गई दोस्तों। जैसे कि अब मैं नीचे जाऊंगा, वेबसाइट खुलते ही नीचे से डाउनलोड लिख के आएगा दोस्तों, उस पर क्लिक कर देना। जैसे कि दोस्तों ये दिख गया है डाउनलोड, इस पर क्लिक करूंगा दोस्तों मैं। ठीक है, ठीक है दोस्तों, जैसे कि मैं अभी आपको ऑन करके नहीं दिखा सकता दोस्तों। जैसे ऑन करूँगा तो मेरी रिकॉर्डिंग बंद हो जाएगी दोस्तों। ठीक है, रिकॉर्डिंग में इसमें टाइम लगेगा दोस्तों। वैसे भी मेरा नेट स्लो चल रहा है दोस्तों। ठीक है, मैं इसे डाउनलोड करके दोस्तों दिखाऊंगा कि मैं अपने फाइल मैनेजर में ले जाके दिखलाऊंगा दोस्तों। जैसे कि डाउनलोड हुई है दोस्तों। ठीक है, लेकिन मैं रिकॉर्डिंग में इसे नहीं सुना सकता दोस्तों। ठीक है, लेकिन ये बिल्कुल रियल वीडियो तो। ठीक है दोस्तों, आप अच्छे लगे। ठीक है दोस्तों, जैसे कि अभी मेरे टाइम लग रहा है दोस्तों। यहाँ पे बगल साइड में थोड़ा होलोग्राम आएगा डाउनलोड का। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आ गया दोस्तों, मैं अभी इस पर क्लिक करूँगा, डाउनलोड कर दूँगा। ठीक है दोस्तों से ये जैसे कि डाउनलोड हो गया दोस्तों, ये ऊपर हो रही मेरी। ठीक है दोस्तों, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये डाउनलोड हो रही है अभी 90। ये दोस्तों डाउनलोड हो चुकी है। ठीक है दोस्तों, मैं आपको अब दिखाऊंगा, मैं अपने फाइल मैनेजर में ले जाऊंगा दोस्तों आपको। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, ये देख सकते हो यहाँ दोस्तों। मैं आपको ये ऑन करके नहीं दिखा सकता दोस्तों। मैं जैसे ऑन करता हूँ मेरी रिकॉर्डिंग बंद हो जाती है। ठीक है दोस्तों, आपको अच्छी रिकॉर्डिंग लगे तो दोस्तों लाइक और सब्सक्राइब करना। ठीक है दोस्तों, घंटे बगल में जो घंटा है उसे बजाना ना भूलें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। ठीक है दोस्तों, ओके।